मेरे स्वीट होम में आपका स्वागत है। आज हमारे यहाँ हरतालिका की पूजा है, इसलिए मैं ऊपर मेरे टेरेस पर आ गई हूँ। वो पूजा के लिए पत्ते की ज़रूरत होती है, तो मेरे यहाँ पे बहुत सारे प्लांट्स लगे हुए हैं, तो उसके पत्ते आज मैं तोड़ने वाली हूँ। आपको दिखाती हूँ मेरे यहाँ कौन से प्लांट है, तो मैं कौन से पत्ते लेती हूँ पूजा के लिए। तो चलो आप शुरुआत करते हैं पत्ते तोड़ने के लिए। पूजा के लिए मैं पत्ते तोड़ती हूँ। तो चलो मेरे पत्ते तोड़ने का काम हो गया है। ये देखिए कुछ फ्लावर थे भी, वो भी मैंने ले लिए हैं। ये देखिए कुछ गुलहड़ के, कुछ रोज़ है, तो ये तुलसी के पत्ते हैं, ये बेल पत्र है। तो ये देखिए पूरे पेड़ों के 5-5 पत्तियाँ मैंने तोड़ लिए। ये देखो करदली, ये रोज़ के पत्ते हैं, और ये अपराजिता के ही पत्ते हैं, और ये देखो ब्रह्म कृष्ण कमल के हैं, सॉरी, और ये गुलहड़ के हैं, कुछ शेवंती के भी हैं। ये देखिए खाने का पत्ता होता है अपना, वो भी है, तो ये भी है। ये इतने सारे पत्ते मैंने आज जमा किए हैं। तो चलो हम नीचे जाके पूजा की तैयारी करते हैं। आज हरतालिका की पूजा है, तो मैं सब इस पे रख के नीचे ले जा रही हूँ, और बाद में आपको मैं पूजा भी दिखाने वाली हूँ मेरी। ये देखिए कहाँ जाने की ज़रूरत भी नहीं है मुझे, मैं मेरे गार्डन में ही ये सब रखती हूँ। ये देखिए मेरा गार्डन। हेलो दोस्तों, तो देखिए मैं टेरेस के सब पत्ते लेके नीचे आ गई थी, तो अभी पूजा कंप्लीट हो गई है मेरी। तो पूजा के लिए बहुत टाइम लगता है, क्योंकि वो सब कहानियाँ वगैरह पढ़ना पड़ता है, आरती करनी पड़ती है, तो मैं उसका वीडियो नहीं ले सकी। तो पूजा होने के बाद में देखो मेरा हरतालिका की पूजा है।
तो आपको पूजा अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलो बाय।